जय हिंद दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube चैनल डी के ऋषिकेश 1997 में। दोस्तों आज मैं हूँ रुद्रप्रयाग में, जहाँ पे अलकनंदा और मंदाकिनी का संगम है। जो डार्क कलर में है वो है मंदाकिनी, जो आ रही है केदारनाथ से, और जो कॉफ़ी कलर में है दोस्तों वो है अलकनंदा, जो आ रही है बद्रीनाथ से। तो दोनों का ये संगम है, अलकनंदा और मंदाकिनी का। और इसके आगे हमें अलकनंदा जाते हुए दिखती है। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? मेरे वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे यूट्यूब चैनल को, और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो में। जय हिंद।